आज अबू ने मुझे कुछ पैसे दिए कि शहर जाकर द्रांतियों को धार लगवाओ, क्योंकि तेल पकने के करीब आ गए हैं। तो अब शहर तो वैसे भी जाना था हमें, तो फिर मैंने लैपटॉप भी साथ ले लिया, क्योंकि हमारे यहाँ तो बिजली ही नहीं है। तो फिर शहर आने के बाद सबसे पहले हमने द्रांतियाँ दी और फिर लैपटॉप दुकान पर लगाने के बाद हम चावलों वाले के पास दुकान के पास चावलों के साथ जो चटनी होती है वो बहुत ही मजेदार होती है। इसे चावलों के साथ जितना भी खा लो पेट फुल नहीं होता। तो फिर यहाँ से चावल खाने के बाद हम वापसी चल पड़े। जब हम वाल के करीब आए यहाँ पर सैलाब का पानी भी आ गया था और आज तो ऊपर बारिश भी बनी हुई थी। फिर अब जो भी होगा वो तो कल ही देखा जाएगा।